अस्सलाम वालेकुम। सुबह के 11 बज गए हैं और चूज़े गर्मी से हाँफ रहे थे, तो अभी मैं आया हूँ ऊपर और आते साथ ही मैंने इनका ये पंखा ऑन किया। पंखा ऑन करने के साथ एयर कूलर चला दिया। एयर कूलर की ठंडी हवा भी अंदर आ रही है, वेंटिलेशन हो रही है। अभी कुछ ही देर में इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा। टेम्परेचर फ़िलहाल तो 34 टेम्परेचर है, 34.4। तो ये अभी 30 तक आ जाएगा टेम्परेचर। कुछ आधा घंटा कूलर चलेगा, फिर इनके मुँह भी बंद हो जाएंगे।